तो हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे न्यू वीडियो का। आज इस वीडियो बात करने वाले हैं भाई कि 2026 में आपके फोन में कम आवाज़ आ रही है। ठीक है भाई, आपके फोन दोस्त का फोन आ रहा है तो आपके में इतनी आवाज़ आ रही है तो आप इतनी आवाज़ कैसे कर सकते हो, तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। तो भाई वीडियो में शुरू तक बने रहे। ठीक है, तो सबसे आप कम आवाज़ आ रही है, आपकी ये सारी वॉल्यूम कम है, तो आप इस वॉल्यूम को पूरी कहाँ से कर सकते हो, तो मैं भाई आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो ठीक है, सबसे पहले क्या करना है, सारे यहाँ से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल कर सबसे पहले क्या करना है आपको, एक ऑप्शन आता है सेटिंग वाला। ठीक है, ये सेटिंग वाला ऑप्शन है। सेटिंग वाले ऑप्शन पर करते क्लिक। क्लिक करके तो भाई छोटा सा कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, क्लिक करके ऊपर स्क्रॉल करना है। ऊपर स्क्रॉल करके यहाँ पे ऑप्शन आता है भाई, देखो साउंड वर्जन से। ठीक है, तो इस पर क्लिक करना है, साउंड एंड वर्जन। तो सबसे पहले देखो भाई, ये हमारा रिंगटोन कम है तो इसे फुल करते हैं, तो इसलिए हमारी आवाज़ नहीं है, मैंने इसको फुल करा है। ठीक है, इसको फुल कर दिया। ये सारी सेटिंग आपको यहाँ से फुल कर लेनी है। ठीक है, ये सारी देखो, ये सारी मैसेज, ये रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म सारी यहाँ से फुल कर लेने। तो भाई फुल करके आपकी एकदम बेहतरीन आवाज़ आएगी। तो इसी तरह कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पहले सब्सक्राइब लाइक करें, मिलती है नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद, बाय बाय, टाटा।